आ रहा शिवांशु पास आ रहा। भागो शिवांशु भागो। आ रहा शिवांशु काट लेगा। भागो शिवांश। क्या है उसकी मम्मी। उनकी आंखें लाल लाल। खाली गाड़ी है। किधर चलें क्या? वो आ रहे हैं ना, वो एक ही जगह घूमने जा रहे हैं। मुझे अपना पागल है। चलो छोटा वाला हेलो डियर को बुला रहा है वो। उसको भूख लगी है, बुला रहा है। गुस्से वाला है ये। क्या पता पास में जाके पता कर। बोल दिया और बोलो मिट्टू बोल दिया और बोलो मिट्टू और बोलो मिट्टू भूल गए यार मैं चल रहा हूँ। काला मुर्गा है बहुत महंगा खिला रहे हैं।
कुछ भी हम कह देंगे बात नहीं आ रही जो कह देखो देख रहा ये मुर्गा तो ये क्या कर रहे थे? ओए इसमें भी एक पोस्टर है। ये जगह चेंज कर रहे हैं। ये पोस्टर बड़ा कर लो भाई, ऐसे देखो ऐसे। मिट्टू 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 सफेद चूहा देखा ने तो सफेद चूहा देखो ये है वाइट देख देख छोटा छोटा करना है जियोग्राफी ऐसा लगा था मुंह कहाँ पे नहीं ना बहुत अच्छा लग रहा है। फोटो ज़्यादा काटने का तो भारी पड़ जाएगा। फोटो ज़्यादा करेगा। हाँ फोटो के चक्कर दिख और आ रहा है। मोबाइल अंदर रख देना, चला जाए।